नमस्कार ओडिया एजुकेशन पॉइंट चैनल रे आपण समस्त को स्वागत। आज आम पंचम श्रेणी इंग्लिश बहीर मेन लेसन लेसन 1 रेन राइम टी को पढ़िबा। तेबे वीडियो टी को आरंभ करबा पूर्व आम चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु। ता सहित पाखरे थिबा बेल बटन रे क्लिक करी ऑल ऑप्शन रे क्लिक करंतु, जहा फल रे नुआ नुआ वीडियो गुडिकर नोटिफिकेशन सर्वप्रथमे पाई परिबे। तेबे चलंतु वीडियो टी को आरंभ करबा। तेबे पिला माने आज आमे कोन पढ़िबा? रेन। रेन माने कोन? रेन लिखाई छी ना, एटा रेन। रेन आमे पद्यटी को बा गीतटी को पढ़िबा। रेन होची वर्षा हैला। रेन होची वर्षा। ताले वर्षा आसले तुम मन को मजा लगे? ताले वर्षा रे तुमे माने कोन कोन करि थाओ कहलो देखि? वर्षा रे भिजिबा पय मजा लगे ना, किंतु मां माने गाड़ी दियंती, किंतु तथापि तुम माने कोन करथाओ? वर्षा रे भिजिबा पय दौड़ी थाओ ना। आ बेसी वर्षा हेले डंगा भसाया पय बहुत मजा लगे। तो सेई रेन बा वर्षा को नेकी गोटे छोट राइम टी अछि पढ़िबा। ताले देखो पिला माने मु पढुची, मन देकी सुनो। देखो इठी लिखा आइछि कोन ना, रेन रेन गो अवे, लिटिल जॉनी वांट्स टू प्ले, कम अगेन अनदर डे। ताले पिला माने तुमे माने मध्य तुमर बही देखो कोन लिखा आइछि, मो संगे तुमे माने मध्य पढ़। गीतटी को तुमे माने मध्य गाओ। देखो, रेन रेन गो अवे, लिटिल जॉनी वांट्स टू प्ले, कम अगेन अनदर डे। हैला। तो आउ थरे मु पढ़ी दउछि, सुनो। रेन रेन गो अवे, लिटिल जॉनी वांट्स टू प्ले, कम अगेन अनदर डे। ताले रेन रेन, रेन रेन कोन? वर्षा। वर्षा वर्षा हैला। रेन रेन वर्षा वर्षा। रेन होची वर्षा। गो एवे, एवे हैला दूर को, गो हैला जीवा हैला, चली जा दूर को। वर्षा वर्षा चली जा दूर को, गो एवे हैला। गो एवे, एवे होची दूर को हैला। वर्षा वर्षा चली जा दूर को। लिटिल जॉनी, लिटिल होची छोट, जॉनी होची गोटे छोट छुआर ना, जॉनी हैला। ताले छोट जॉनी बा हम छोटिया जॉनी वांट्स टू प्ले, वांट्स टू प्ले, प्ले कोन? खेलिबा। वांट हैला चाहूची हैला, खेलिबा को चाहूची। ताले छोटिया जॉनी खेलिबा को चाहूची। कम अगेन, कम अगेन, अगेन हैला पुणी थरे, कम हैला आसो हैला, आसीबा जोटा हैला। कम हैला आसीबा, अगेन हैला पुणी थरे। ताले कम अगेन पुणी थरे आसीबो। अनदर डे, डे होची कोन? दिन। अनदर, अनदर डे होची आउ दिने हैला। ताले रेन रेन वर्षा वर्षा, तू चली जा दूर को हैला, तू दूर को चली जा। लिटिल जॉनी, छोटिया जॉनी खेलिबा को चाहूची। ताले आउ थरे आउ दिने आसीबू हैला, पुणी थरे आउ दिने आसीबू। ताले छोटिया जॉनी गोटे छोट पिलाटी से खेलिबा को चाहूची ना, जॉनी बोली गोटे छोट पिलाटी से खेलिबा को चाहूची। ताले एठी राइम रे कोन कहिछि ना, छोटिया जॉनी खेलिबा को चाहूची, वर्षा वर्षा तू दूर को चली जा। छोटिया जॉनी खेलिबा को चाहूची, ताले तू आउ दिने बा पुणी थरे आउ दिने आसीबू। बुझि पारलो पिला माने? ताले देखो ए पोएम टी को तुमे बारंबार गाओ, एरा मने रहि जिवो। छोटिया पोएम टा आराम रे मने रहि जिवो। तापरे देखो पिला माने एठी किछि प्रश्न देइछि। देखो, हु सेज रेन टू गो अवे, द पोएट और द मदर और द फादर ऑफ जॉनी। ताहले हु सेज रेन टू गो अवे, ताहले वर्षा को किए दूर को चली जिबा को कहउछंती? द पोएट, पोएट होची कोन? कवि। पोएट माने कवि हैला। कवि कहउछंती ना द मदर और द फादर ऑफ जॉनी, ताहले से जॉनी रो मां ना बापा कहउछंती। ताहले के कहउछंती ना पोएट कहउछंती। द पोएट सेज रेन टू गो अवे, ताहले कवि कहउछंती जे वर्षा को दूर को चली जिबा को ना। तापरे देखो 2 नंबर, तापरे देखो 2 नंबर, व्हाई डज शी और ही वांट रेन टू गो अवे, ताहले से काहे की वर्षा को दूर को चली जिबा को कहउछंती? काहे की कहउछंती ना, से छोटिया जॉनी खेलिबो बोली ना, से खेलिबा को चाहूची, तेणु कवि कोन वर्षा को दूर को चली जिबा को कहउछंती।
ताले एठी लिखि देबा द पोएट्स वांट्स रेन टू गो बिकॉज लिटिल जॉनी वांटेड टू प्ले। ताले लिटिल जॉनी छोटिया जॉनी खेलिबाकू चाहुथिला ना, तेणु कवि वर्षा को जीवाकू कहउछंती। तापरे देखो 3 नंबर प्रश्न, हु विल कम अगेन अनदर डे। ताले किए पुणी थरे अन्य दिने आसीबो, किए आसीबो? ताले सेई वर्षा को कहउछंती ना, तू आउ दिने अन्य दिने आसीबो बोली। ताले लिखि देबा कोन ना, रेन विल कम अगेन अनदर डे। ताले आमे वर्षा उपरे गोटे छोटो राइम टे गाइलु आ पढिलु, तो एबे वर्षा उपरे गोटे कविता पढ़िबा, सेई रेन हैला। एटा देखो वर्षा, वर्षा उपरे एबे गोटे कविता पढ़िबा। देखो कोन लेखाइछि सुनो। The rain is raining all around, it falls on field and tree, it rains on the umbrellas here and on the ships at sea, rain on the green grass and rain on the tree and rain on the housetop but not upon me। ताले मु आउथरे पढुची सुनो मन देकी। The rain is raining all around, it falls on field and tree, it rains on the umbrellas here and on the ships at sea, rain on the green grass and rain on the tree and rain on the housetop but not upon me। ताहले the rain is raining all around, the rain ताहले वर्षा raining all around, ताहले वर्षा चारियाडे बरसुची बा वर्षा करूची हैला। all around होची चारियाडे, ताहले वर्षा चारियाडे बरसुची बा वर्षा करूची। it falls on field and trees, it falls यहा पडुची on field and trees, field होची पडिया, ट्री होची गछ, ताले यहा पडिया एवं गछ उपरे पडुची। it rains on the umbrellas here, it rains on the umbrellas here, ताहले here हैला एठारे, umbrella कोन छता हैला, on the umbrella ताले छता उपरे। it rains on the umbrellas here, ताले एठारे यहा छता उपरे वर्षा करूची, umbrellas छता गुड़िक उपरे हैला। ताले एठारे यहा बा वर्षा छता गुड़िक उपरे वर्षा करूची। and on the ships at sea and the ships and on the ships at sea, एवं समुद्र रे जहाज उपरे, सी होची समुद्र, शिप होची जहाज, ताले and on the ship समुद्र रे कोन करूची जहाज उपरे वर्षा करूची ना। rain on the green grass, rain on the green grass, ताले grass कोन पिला माने घास हैला, green grass सबुज घास, rain on the green grass सबुज घास उपरे वर्षा करूची ना। rain on the green grass ताले वर्षा कोठी कोठी ताले बरसुची, ताले चारियाडे बरसुची, पडिया उपरे, गछ उपरे, छता गुड़िक उपरे, आ समुद्र रे जहाज उपरे एवं ग्रीन ग्रास उपरे, सबुज घास उपरे। and rain on the tree, एवं गछ गुड़िक उपरे वर्षा करूची। and rain on the housetop but not upon me, and rain on the housetop ताले housetop कोन घर उपरे, and rain on the housetop एवं घरर छात उपरे वर्षा करूची, but not upon me किंतु मो उपरे नुहे, but होची किंतु, किंतु मो उपरे नुहे, मो उपरे किंतु वर्षा होउनी। ताले एठी कवि कहउछंती the rain is raining all around, ताले वर्षा चारियाडे होउची, it falls on field and tree, यहा कोन पडिया उपरे एवं गछ उपरे पडुची, से वर्षा बरसुची हैला। it rains on the umbrellas here, एठारे वर्षा छता गुड़िक उपरे पडुची ना। and on the ship at sea, एवं कोन ना समुद्र रे जहाज गुड़िक उपरे वर्षा होची बा वर्षा पडुची। rain on the green grass, ताले rain on the green grass ताले कोन सबुज घास उपरे वर्षा कोन करूची वर्षा करूची। and rain on the tree, एवं गछ गुड़िक उपरे मध्य वर्षा करूची। and rain on the housetop but not upon me,
एंड रेन ऑन द हाउस टॉप घरर छात उपरे मध्य वर्षा करुची बट नॉट अपन मी किंतु मो उपरे नुहे। ताहले वर्षा विषय आम कविताटी पढ़िलु ना बढ़िया कविताटी है। तापरे देखो किछि प्रश्न उत्तर रही तुम मानक पई। तो ये देखो 1 नंबर कौन प्रश्न देछि व्हाट इज द पोएम अबाउट कविताटी कहा विषय रे। ताहले कविताटी कहा विषय रे कविताटी वर्षा विषय रे। ताहले द पोएम इज अबाउट रेन। तापरे देखो 2 नंबर कौन कहिछि व्हेयर डज इट रेन से द प्लेसेस और थिंग्स। ताहले व्हेयर डज इट रेन ताहले वर्षा केउठारे हुए से स्थान गुड़िकर नाम कह। ताहले वर्षा कोठी कोठी हुए वर्षा चारिआडे तो हुए ना पड़िया रे हुए गछ उपरे छता उपरे जहाज उपरे सबुज घास उपरे एवं घरर छात उपरे मध्य हुए। ताहले आमे कोन लिखिबा इट रेन्स ऑल अराउंड इट रेन्स ऑन फील्ड ट्री umbrellas ships green grass and the house top। तापरे देखो 3 नंबर why does not it rain on the child or poet। ताहले वर्षा कहीं की पिलाटी बा कवि को ऊपरे हेला नहीं कहीं की हेलानी कारण पिलाटी बा कवि छता तले थिले ना। ताहले हमें कौन लिखिबा इट डज नॉट रेन ऑन द चाइल्ड और पोएट बिकॉज द चाइल्ड और द पोएट इज अंडर द अम्ब्रेला। तापरे देखो 4 नंबर हाउ मेनी टाइम्स रेन इज यूज्ड इन द पोएम। ताहले कविता रे वर्षा केते थर व्यवहार होईची। ताहले वर्षा एठी केते थर यूज होईची बा रेन केते थर यूज होईची ना 4 थर। रेन इज यूज्ड 4 टाइम्स इन द पोएम। तापरे देखो 5 नंबर हु इज मी इन द पोएम। ताहले ए कविता रे मी किए तुमर जो लास्ट रे एठी पोएम रे अछि देखो एटा बट नॉट अपन मी एठी लिखा अछि बट नॉट अपन मी ए जो मी टा किए एठी। ताहले मी होची के ना कविता रे मी होची पिलाटी किंबा कवि हैला। कवि जेते बेले कवि कोन ए छोट पिला मान को पई कविताटी लिखिसंती तेणु एठारे से कोन माने छोट पिला माने जेमती कथावार्ता करंती हैला से मान को बढ़िया भाषा रे कविताटी को लिखिसंती। से कहउछंती जे कोन चारियाडे वर्षा होची किंतु मो ऊपरे वर्षा होनी से छोट पिला मान को चिंताधारा जेमती से सेही बढ़िया कविताटी को लिखिसंती। ताहले मी इन द पोएम इज द चाइल्ड और द पोएट। ताहले मी एठारे छोट छुआ पाई किंबा से कवि को पाई एठी मीटा व्यवहार होईची। तापरे देखो तुमरो सेशन 4 रे अछि एठी देखो एटा देखो बी रो जो प्रश्नटा हैला एटा देछि देखो योर टीचर विल रीड अलाउड द सेकंड स्टैंजा यू लिसन टू हिम एंड फिल इन द ब्लैंक्स। ताहले एठी तुम ए जो आमे पोएम टा पढिलु तारो सेकंड स्टैंजा बा सेकंड पदटी रे देछि रेन ऑन द ग्रीन ड्रेस एंड रेन ऑन द डेस एंड रेन ऑन द हाउस डेस बट नॉट अपन मी। ताले याको आमे सेही पद्य रु पढी की पुरेइबा। ताले देखो मोठी पुरे देछि रेन ऑन द ग्रीन ग्रास एंड रेन ऑन द ट्री एंड रेन ऑन द हाउस टॉप बट नॉट अपन मी। ए भलिया तुमे माने मध्ये लिखि नबो। तापरे देखिबा कोन प्रश्न सब रहिछि। तापरे देखो तुमरो सेशन 5 रे अछि गुटे 5 नंबर टा जो 5 नंबर रे देछि देखो एटा कोन कहिछि एई जो लेखा आइछि एटा देखो ऑन दी टॉप रेन ए जो वर्ड गुडा को लेखा आइछि याको हम कोन करबा यार स्थान परिवर्तन करके गोटे गोटे लेटर रो स्थान परिवर्तन करके किबा सेही भितरु हमें आ गुटे लेखाए कोन शब्द बाहर करबा जेमति ऑन टा को हमें कोन स्थान परिवर्तन कर देटा की हेबो नो लिखि परिबा। सेमति टीएच दी लेखाई छि याको हमें या भितरु आ गुटे कोन पाइबा ही एच ई ही एठू हैला एच ई ही पाइले। तापर देखो टॉप लेखाई छि एटा जो टॉप रु हमें कोन करि परिबा पॉट हैला किंबा टू हे परिबो
टू एटा जेमति देखो रेन टा कर देछि रेन रेन रु आई एन इन हला से भलिया को पोट आउ टू एमति हमें नुआ शब्द दीटा पाइलु ना एभलिया हमें कौन तार स्थान परिवर्तन करिकी किंबा से भितरु हमें अलगा अलगा सेपरेट लिखिकी नुआ शब्द किछि पाइलु। तापरे देखो तुमरो सेशन 6 नंबर करबा देखो जेमति इन ग्रीन ग्रास द वर्ड ग्रीन describes grass or tells about grass given below under A are some such describing words first match them with the words under B ताहले ग्रीन ग्रास जेमति ग्रीन संगरे कोन ग्रीन टा कहा को डिस्क्राइब करूची कहा को सूचौची ग्रास को हैला ग्रीन माने सबुज घास को सूचौची सेही भले एठी देखो ए रे दिची बिग टॉल ग्रीन ब्लैक ताहले बिग ए बी कॉलम रे जो देइची हैला कहा को सूचौची बिग अम्ब्रेला ना हाउस ना ट्री ना फील्ड कहा को सूचौची हैला टॉल कहा को सूचौची ग्रीन कहा को सूचौची हमें ठीक ठीक दार टाणी की जोड़ीबा हैला ताहले बिग बिग कहा को सूचौची बिग हाउस तुम्हें साइड रे लिखि परिबो बिग हाउस हैला तापरे टॉल टॉल कोन लंबा लंबा गछ टॉल ट्री जेमति बड़ घर बिग होची बड़ हाउस होची घर बड़ घर सेमति टॉल होची लंबा ट्री होची गछ टॉल ट्री एठी तुमे माने लिखि देबो टॉल ट्री सांगरे हैला टॉल ट्री नहले एभला जोड़ी की एभला जोड़ी देले भी चलिबो हैला तापरे ग्रीन ग्रीन कोन फील्ड ग्रीन होची सबुज फील्ड होची पड़िया सबुज पड़िया हैला तापरे ब्लैक कला कोन अम्ब्रेला छत्ता कला छत्ता एभला ताहले हमें 11 टड़ की जोड़ी देबा। तापरे देखो एठी 7 नंबर रे कोन कहिला राइट 4 sentences using the words matched one is done for you ताहले the house is big जेमति एउरा big house हैला big house ताले ए भलिया माने एई शब्द गुडा को नेकी हमें गोटे गोटे सेंटेंस लिखिबा ताले जेमति गोटे कर देला the house is big तो से भलिया कोन छै tall tree the tree is tall ए भलिया हबो सेमति green field the field is green तापरे ब्लैक अछि कोन हबो the umbrella is black ए भलिया हमें लिखि देबा ताले देखो ए भलिया हमें लिखि देबा the tree is tall the field is green the umbrella is black। तापरे देखो सेशन 7 रे तुमरा किछि प्रश्न रहिछि यार आंसर लिखिबा देखो व्हाट इज द पोएम अबाउट ताले कविताटी कहा विषय रे अछि ताले कविताटी कहा विषय रे वर्षा विषय रे ताले हमें लिखि देबा देखो द पोएम इज अबाउट रेन। तापरे देखो सेकंड रे कोन दैछि प्रश्न वेयर डज रेन फॉल इन द सेकंड लाइन ताले द्वितीय धाड़ी रे वर्षा केउठारे पडुछि बोली कहै जायछि ताले वर्षा कोठी पडुछि ना ऑन फील्ड एंड ट्री हैला पड़िया एवं गछ ऊपर पडुछि बोली कहै जायछि ताहले हमें कोन लिखिबा द रेन फॉल्स ऑन फील्ड एंड ट्री इन द सेकंड लाइन। तापरे देखो थर्ड प्रश्न हाउ मेनी टाइम्स रेन इज यूज्ड इन द पोएम ताहले रेन शब्दटी केते थरो ए कविता रे व्यवहार होईछि केते थरो व्यवहार होईछि ना 4 टाइम्स 4 थरो ताहले देखो हमें कोन लिखिबा 4 टाइम्स रेन इज यूज्ड इन द पोएम। तापरे देखो आईवी हाउ मेनी स्टैंजास आर देयर इन द पोएम ताहले कविताटी रे केतोटी पद अछि केतोटी अछि 2टी पद अछि ताहले हमें लिखि देबा देयर आर 2 स्टैंजास इन द पोएम। तापरे देखो तुमरा सेशन 8 रे दैछि एटा देखुछो एटी कोन प्रश्न अछि देखिबा राइट ए पोएम ऑन विंड ऑफ योर ओन ताहले विंड होछि पवन हैला आमे जेति एक वर्षा को नेकी कविताटा अछि सेबुडा विंड को नेकी गोटे निजे गोटे कोन विंड ऊपर कविता लिखवा पई कहिछि एठी कोन कहिछि ना मेकिंग मिनिमम चेंजेस इन द फर्स्ट स्टैंजा लेट्स राइट ए 4 लाइन पोएम ऑन विंड ताहले से जो हमर पोएम टी रो प्रथम स्टैंजा देछि बा प्रथम पदटी लिखिबा माने मिनिमम चेंजेस बहुत कम माने बदला बदली करिकि लिखिबा तो कोन करिबा ना
लेट्स राइट ए 4 लाइन पोएम ऑन विंड ताले हमें चारि धाड़ी ए पवन ऊपर पोएम टे लिखिबा यू कैन टू रिप्लेस रेन ऑफ फर्स्ट लाइन विथ विंड ताले प्रथम जो लाइन रे रेन लिखा है छी हैला हमर पोएम रो प्रथम लाइन रे जो रेन लिखा है छी रेन बदले हमें विंड लिखिबा एंड रेनिंग विथ ब्लोइंग आ रेनिंग जोठी लिखा है ताकू रेनिंग रे हमें ब्लोइंग जेमती वर्षा बरसुची बा वर्षा होउची तो पवन को कहबो पवन बहुची कहबा हैला पवन बहे बा पवन बहुची रेन रेनिंग विंड ब्लोइंग पवन बहिबाटा को ब्लोइंग कहा जाय हैला आ रेन रेनिंग वर्षा बरसुची जोटा रिप्लेस फॉल्स एंड रेन्स इन लाइन्स 2 and 3 विथ ब्लोज वन डन फॉर यू ताले रिप्लेस फॉल्स एंड रेन्स ताले फॉल्स एवं रेन्स जो लाइन रे अछि सेकंड लाइन एवं थर्ड लाइन रे ता बदले हमें ब्लोज लिखिबा हैला ए जो ब्लोज लिखाई छी ब्लोज लिखिबा फॉल्स एवं रेन्स बदले ताले देखो गुटे को दे जेमती दी विंड इज ब्लोइंग ऑल अराउंड जेमती दी रेन इज रेनिंग ऑल अराउंड हो लिखा थिला एटी दी विंड इज ब्लोइंग ऑल अराउंड तापर सेकंड हमें कोन लिखिबा इट ब्लोज ऑन फील्ड एंड ट्रीज ताले देखो हमें आ तीन धाड़ी एठी लिखि देलु इट ब्लोज ऑन फील्ड एंड ट्रीज हला ताले तुमरो पोएम लिखला इट फॉल्स ऑन फील्ड एंड ट्री हला तो एठी हम लिखले इट ब्लोज ऑन फील्ड एंड ट्री ताले हा कोन पड़िया एवं गछ माने पाख दे मध्य बहे पवन हला इट ब्लोज ऑन दी अम्ब्रेला शेयर एट पवन एठारे छतारे मध्य पवन बहुची ब्लोज ऑन दी अम्ब्रेला हेयर एंड ऑन दी शिप्स एट सी हैला एभली हमें ताले ए जो किछि वर्ड गुडी को चेंज करके हमें विंड ऊपर कविता टिए लिखिलु तो तापरे आउ किछि पाठ नाही सरला प्रश्न उत्तर तो आशा करछि पिला माने वीडियोटी भलो भाबरे बुझी परथिबो आउ जदी आम वीडियोटी भल लागिला तबे वीडियोटी को लाइक करिवो शेयर करिवो आउ आम चैनल को सब्सक्राइब कर दबो रहउछि नमस्कार।